अस्सलाम वालेकुम। और गाइस आज मैं फिर आपके साथ एक नई रेमेडी जो है शेयर करूँगी। और ये रेमेडी उन लोगों के लिए है जिनको अस्थमा है या उनको टॉन्सिल्स का इशू रहता है थोड़ा बहुत, और एलर्जी है किसी भी चीज़ से, यानी डस्ट एलर्जी होती है। बहुत से लोगों को परफ्यूम से एलर्जी हो रही होती है, सांस रुकने लगती है उनकी। बहुत से लोगों को कफ़ होता है या म्यूकस बहुत ज़्यादा होता है, वो बार बार जो है नेबुलाइज करवा रहे होते हैं। ये कुछ रेमेडीज़ हैं कि आपको बहुत जल्दी जो है ना क्योर करेंगी। इससे पहले मेरे पास जो है ना ये एक शहद था बल्तिस्तान का ना, प्योर हनी था ये, लेकिन ये ख़त्म हो गया मेरे पास। तो हम जो अक्सर ऑल्टरनेट ढूंढ रहे होते हैं, कोई फैक्ट्री में अगर हमें प्योर नहीं मिल रहा होता तो ये मैं देखें, ये हिमानी का प्योर हनी एक है। और ये जो है बहुत अच्छा शहद है, ये देख लें इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी है और बहुत अच्छा है। सर्दियों में भी मैंने इसको यूज़ किया, यानी इसका जो टेक्सचर है वो चेंज हुआ, ये इसी तरह से रहा। बहुत सी फैक्ट्री मेड जो है वो बहुत चीनी चीनी अजीब सा इनका टेक्सचर चेंज हो जाता है और वो अच्छे से क्योर भी नहीं कर पा रहे होते। लेकिन ये बहुत अच्छा है जिनको जो है जैसी डस्ट एलर्जी आपको हो रही हो या आपको सांस लगेगी, आपको सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, आप एक काम करें कि इस शहद का जो है ना, फ़ौरन एक शहद जो है ना 1 टेबल स्पून शहद ले लें और उसके बाद कोशिश करें पानी ना पिएं। आप थोड़ी देर बाद देखेंगे कि आपको जो है ना जो है आप सांस लेने में थोड़ा सा आराम आ जाएगा। और एक ये है कि डेली बेसिस पे जो अस्थमा पेशेंट्स हैं, जो जिनको टॉन्सिल्स का इशू है, वो सुबह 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 आप जो है 1 टेबल स्पून लें और रात में सोने से पहले भी 1 टेबल स्पून जो है ना ये लेके सोएं। लेकिन उसके बाद आप कोशिश करें कि पानी ना पिएं, ठीक है। सेकंड रेमेडी यह है कि इतना आपको जो है ना 1 गिलास पानी लें, नीम गर्म पानी होना चाहिए। इसमें भी यही है कि इतना 1 टेबल स्पून आपने शहद लिया और इसके अंदर मिक्स किया और आपने ये ले लिया। आपको जो गला बंद हो रहा होता है ना, ये भी आप सुबह कर सकते हैं और रात में कर सकते हैं, ठीक है। नेचुरल प्रोडक्ट है, कोई भी आपको जो है इसका साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। और ये गर्म पानी से आप करेंगे, आपको खुद आपका जो गला है ना वो आपको जो है ना खुला हुआ महसूस होगा, जिस तरह खराश हो रही होती है, आप उसको बहुत जल्दी जो है ना आप कवर कर पाओगे, ठीक है। तीसरी जो है ना रेमेडी वो यही है कि इसी शहद के अंदर जिनके पास मुलेठी मौजूद है, पिसी हुई, अगर वो लेना चाह रहे हैं तो कहीं अपनी कन्वीनियंस के पिसी हुई ले लें। अगर वो खुद लोग पीस सकते हैं तो आप लोग साबुत ले लें और पीस लें। किसी भी अच्छी हकीम पंसार की दुकान पर आपको मिल जाएगी। इतने उसमें ना आप जो है ना 1 टेबल स्पून में 2 पिंच जो है ना मुलेठी मिलाएं, मिक्स करें और वो ले लें। उसका भी यही है कि आप उसके बाद पानी न पिएं और सुबह और रात में करें। आप खुद आप महसूस करेंगे कि जो है, जो लोग पम्प भी यूज़ करते हैं ना उनके लिए भी बहुत बेस्ट है ये, ठीक है। चौथी जो रेमेडी है ना वो ये उन लोगों के लिए जिनको बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, बहुत ज़्यादा म्यूकस प्रोड्यूस हो रहा है। किशमिश देख रहे हैं आप, ये आप एक काम करेंगे 3 से 4 जो है दाने आप किशमिश के लें और जो है दिन में 3 से 4 दफ़ा आप खाना शुरू करें। आप खुद नोट, आप टैब अपनी जो दवा ले रहे हैं वो कंटिन्यू करें, लेकिन ये खाना शुरू करें। आप खुद देखेंगे आपका जो म्यूकस का मसला है ना वो आपको नेबुलाइज कराने की बार बार ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद ही जो है ना सॉर्ट आउट हो जाएगा, खांसी भी आपकी कम हो जाएगी। लेकिन उनके साथ एहतियात करें, थोड़ा सा प्रिकॉशंस यही है कि ठंडी चीज़ें ना खाएं, बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ें ना खाएं। और जो है पहले आप ये सब करके देखें और मुलेठी वाला जो है ना शहद और मुलेठी, कोशिश करें कि वो रेमेडी यूज़ करें, बहुत अच्छा है, बहुत बेनिफिशियल है। और जो है उसके बाद ये उन लोगों को शेयर करें और जो है सब्सक्राइब करें मेरा चैनल। उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें जिनको ये जो है इशू है, प्रॉब्लम है। आजकल का जैसा मौसम हो रहा है, ड्राइनेस हो रही है और मौसम भी चेंज हो रहा है थोड़ा सा, और एकदम से गले में ख़राश होती है तो हमें लगता है कि हमें शायद कोरोना हो गया है। लेकिन डरे नहीं, कोई यानी इस तरह का ये एक सिम्टम ये नहीं कि आपको इस तरह से ख़राश हो रही है, खांसी हो रही है तो आपको वो हो गया है, कोरोना हो गया है। तो आप ये अगर जो भी कुछ आपके पास अवेलेबल है या आप ले सकते हो तो वो आप बहरहाल इसमें से कर लें। चारों चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर ली। और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल और लाइक करें।